हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आपकी दोस्त बबीता। दोस्तों देखो, आपको मैं एक बात बताती हूँ। इस साल जो नया रेजोल्यूशन है मैंने ये लिया है कि मैं ये जो पक्षी हैं, जिसमें कि चिड़िया हैं, तोते हैं, कौवे हैं, कबूतर हैं, हम सब लोग अपने पेट भरने की बात तो सभी करते हैं और अच्छा अच्छा खाना खाना भी चाहते हैं। लेकिन दोस्तों प्लीज़, मेरी आप लोगों से भी एक रिक्वेस्ट है। मैं तो करूँगी ही करूँगी, पर आप लोग भी करिए प्लीज़। एक मुट्ठी दाना इन लोगों के लिए कहीं भी डाल दीजिए, ताकि ये बेचारे भी इस भरी सर्दी में अपना पेट भर सकें, क्योंकि ये लोग उतना ही लेते हैं जितना इनको ज़रूरत होता है। थैंक यू दोस्त।